ओए, क्या बात हो गई? क्यों लड़ रहा है? जबरदस्ती कर रहा, धमका रहा है मुझे पैसों के लिए। बोल रहा है इस पूरे साल का हिसाब कर दे, 1 लाख रुपए हो रहे हैं। ये 1 लाख रुपए का हिसाब क्या है? फिर ही फोकट के पैसे नहीं ले रहा हूँ, पार्ट टाइम जॉब करी है इसके लिए हमने। साल भर एक से बढ़ के एक फनी सेक्सी रीले शेयर करी है, खूब मनोरंजन कराया है इसका। अब या तो इससे पैसे लूंगा या फिर इसकी गर्लफ्रेंड के साथ मनोरंजन करूंगा मैं।